Hello, adventure lovers, and welcome to the Honest Review. This is your host, Vidushi. Honest Review is one of our series where we take the honest, uncut reviews of the guests who have experienced maybe our caravans or who have opted for our curated activities. But today, we have with us the owner of Lounger on Wheels 2.0. Please welcome Dr. Sanjeev Kumar, who is also the member of Legislative Assembly Bihar, and Dr. Arshita, the director of Max Life Research and Development. Welcome to the Honest Review and welcome to Motorhome Adventures. Please, thoda sa apne bare mein introduce kariye to the audience. I am Dr. Sanjeev Kumar. I am member of Legislative Assembly from Parvatta, Khagadia, Bihar. I am director of Max Life Diagnostics and Research Center in Patna. One thing I would like to tell all the audience that motorhome adventure seems to be definitely an adventurous company, because the director of this motorhome adventure, Mr. Sanjay Saini, has turned all my imaginations into the reality. This is the most important thing I can say in one sentence. Although he took time due to Corona, he also suffered from Corona. We also suffered from Corona in the meantime. Even then, he was so much dedicated towards his work. Whatever I have felt the changes or added the things, facilities which I wanted to do and which I experienced during the course of manufacturing, during the course of modifications, he turned each and every imagination into the reality. This is the thing what he did. Second thing I would like to tell you all that nowadays I am being a member of Legislative Assembly MLA. I have to travel, my family has to travel a lot. And since beginning, my father was also a minister in Bihar, Mr. Haran Singh. He had also imagined of this type of motorhome. Luxury type of, you can say it, just like he wanted to take rest while traveling. So many things he wanted, what he has faced in his life. So he only told us ki jab tum jeetoge to ye cheez karna bahut zaruri hai, kyunki hum log bahut face karte the. Earlier the roads in Bihar were not good. But nowadays, it's a very good roads in Bihar. Just to avoid exertions, we prefer this type of things. Where you can sleep, where you can eat, where you can drink, and where you can take rest also. Or we have a very big family. So we have customized everything according to our need in this thing. And the most important thing that what we used to face in traveling, that female members, my daughters, when they have to use washroom, it was very difficult for us where to stop vehicle. Suppose we have a petrol station, we used to stop, the toilets were not clean. Or in Corona times, it is very difficult to use any toilets anywhere. So according to me, whatever I have seen till now, what I have experienced till now, that washroom is of ultimate quality. And second thing I would like to tell, during the course of modification, many things Sanjay Saini also suggested me ki agar isme aapke gaadi mein garmi mein aap to AC chala lenge, thand mein heater ki zarurat padegi. Then he added heater also. Phir, suppose we are going to some place where the hotels are not good. Suppose many times it has happened, we booked a hotel to a new place, it was not good. So, and there was electricity. Then he only suggested ki I have an option. Even your vehicle is also switched off, it is not started, engine is also not started. You can use the outer electricity to 20 volt to start the air conditioner. For that, another unit should be installed. He also installed a cassette AC here.
and all lightings and all this will be run by 220 volt also. Battery operated inverter, everything. So everything he has placed in right manner. Or the thing is that it is having bar also, very good small bar, and you have microwave also, fridge also, and that fridge also inverter fridge also. So I don't think that he has not compromised anything with quality. I think you have answered most of the questions that I had, but yeah. I just again begin with the basics. Sabse pehla to hai jo aapka purpose tha of having this lounger on wheels. What was the original purpose ki aap ye gaadi kyun chahte the banwana? See, the basic thing ye tha hamare sath ki hum log I'm very fond of cars, vehicles. So I have 8-9 four-wheelers, right from Mercedes to Pajero Sports, Mitsubishi, MG, Gloster, so many vehicles we have. But the thing is that we are lacking the comfort. कि हम लोग जब लंबा टूर पे जाते हैं तो ऐसा मैं चाहता था कि मेरी माँ ओल्ड एज्ड है तो उनको हम लोग ले जाने में बहुत प्रॉब्लम हो जाता था, ज़्यादा देर तक बैठ नहीं सकते थे. तो कार विल बी अल्टीमेट कार, दिस कैन नॉट बी कंपेयर्ड विद दिस लग्जरी लॉन्च. तो उन्हीं के लिए, पिताजी के लिए, उनके कंफर्ट के लिए कि भाई आराम से अब माँ पापा सो के भी जा सकते हैं, हम लोग साथ में बैठ के भी जा सकते हैं और आराम से फैमिली है, बड़ा है, 8-9 लोग बातचीत करके भी जा सकते हैं, इंजॉय करके भी ट्रेवल कर सकते हैं और साथ में अलग गाड़ी भी चलेगा लेकिन एक साथ परिवार के साथ बैठ के घूमने का अलग मजा होता है. ट्रैवलिंग और एवरीथिंग इन दिस वर्ल्ड इज ऑल अबाउट इंजॉयमेंट, इन व्हाट यू गेट इंजॉयमेंट. तो हम लोगों का है कि सब परिवार एक साथ जाएं, बातचीत करें, आराम से रुकें. और मैं तो पहले भी बोला कि कहीं भी जाने के पहले सोचना पड़ता था कि भाई नेक्स्ट वॉशरूम किधर होगा. मेल तो चलिए ठीक है कहीं कर लेते हैं, बट फीमेल्स के लिए बड़ा मेजर प्रॉब्लम था. तो उस ये सब सोचते हुए हम लोगों ने इसको बनवाया है और ईगरली हम लोग वेट कर रहे थे इस दिन का कि आज हम लोग इसको लेके जाएंगे. और आपने, मैं जैसा सोचा था वैसा हूबहू आपने इसको तैयार किया, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ. और आपके पिताजी हैं संजय सैनी जी. टाइम लगा नो डाउट, मैं तो कारण भी बताया, कोरोना के कारण भी बहुत हैम्पर हुआ वर्क, लेकिन क्वालिटी बहुत अच्छा दिया है उन्होंने और वी आर फुली सेटिस्फाइड विद दिस. और मैं लोगों को भी कहता हूँ कि शुरुआत में 2 साल पहले मैं इनसे मिला था, इज वेरी गुड कन्विंसिंग पावर ऑल्सो, कन्विंस्ड मी आफ्टर 2 years ऑल्सो आई केम टू हिम ओनली. By that time, I had inquired so many things everywhere, but इनके पास आया क्योंकि मुझे लगा कि he is trustworthy man. तो और उन्होंने करके भी दिखाया और ऐसा कुछ नहीं लगता है कि जो मैं सोचा, जिस तरह से सोचा और एक एक चीज़ मेरे से पूछ के, कलर क्या पसंद होगा, टेक्स्चर क्या रहेगा, ये नहीं कि कुछ से भी अपने तरफ से कर दिए, और हर एक चीज में उन्होंने मेरे से राय लिया, मैं भी उनको राय दिया. कभी वो मिस करते थे, कभी मैं करता था. तो हम लोगों ने, मैं 3-3 बार बीच में देखने के लिए भी आया. तो ये तो बड़ा डिफिकल्ट काम है और इस पे बड़ा डेडिकेशन चाहिए ऐसा चीज करने के लिए अच्छे तरीके से. उन्होंने किया है और मेरे पिताजी भी रेगुलर फोन से भी टच में रहते थे, वीडियो कॉल से भी आप देखते थे कितना डेवलपमेंट हुआ. तो भी बहुत शौकीन है. तो आप देखे होंगे कि यूरोप सब में ये कल्चर बहुत पुराना है कैरावान से अपना घूमने का. तो ही वाज सो मच इम्प्रेस्ड सिंस देन ओनली. तो बीच में भी हम लोग आज से 15 साल पहले भी बनवाए थे कैरावान, एक हम लोग का आपको महिंद्रा का जो आता है गाड़ी, बट वैसा खूबसूरत नहीं बन पाया था ना उतना फैसिलिटीज के साथ था. तो अब जैसा हम लोग चाहते थे वैसा बना है. तो इसको रिसीव करने के लिए मैं और मेरी वाइफ डॉक्टर अर्चिता प्रकाश भी आई हैं. तो आप समझ सकते हैं कि हम लोग को कितना लगाव हो चुका है ये सबसे, कि क्योंकि हम लोग ट्रैवल करते हैं तो अब हम लोग फैमिली मैन हैं. तो माँ पिताजी के साथ ही चाहते हैं कि मैक्सिमम ट्रैवल करें और इसके बिना पॉसिबल नहीं हो पाता. वैसे तो आप बता चुके हैं कि जो आपका विजन था, हमने होपफुली वो सेम विजन को अलाइव हम लेके आए हैं. नहीं, हमारे एक्सपेक्टेशन को एक्सीड किया आपने. थैंक यू सो मच, दैट मींस अ लॉट.
अभी जैसे अभी आप लोगों ने जस्ट विजिट किया है और जो मतलब एक्सपीरियंस तो आप जब करेंगे तब आपको पता लगेगा, बट अल्टीमेटली जो फर्स्ट इम्प्रेशन है वो आपका कैसा रहा, एंड सेकेंडली अभी तक आपको जो फेवरेट फीचर हो आपका वो क्या रहा इस गाड़ी का? देखिए, फर्स्ट इम्प्रेशन तो अमेजिंग रहा और फेवरेट फीचर्स इसका यही है कि जैसे लाउंजर है, टेबल है, बार सेटअप है, तो आपका फेवरेट एरिया या फीचर क्या रहेगा इसमें? एक्चुअल में जो बार है ना आपका बहुत खूबसूरत बना है यहाँ पे, हमारा फेवरेट तो देख के लगा कि आपका बार बहुत अच्छा बनाया है आपने, और उसका लाइटिंग सब जो आपने दिया है, इसका एलईडी लाइटिंग का कॉम्बिनेशन है वो मुझे बहुत अच्छा लगा, और कंफर्टेबल सीट्स बहुत ज्यादा अच्छा बना है, और यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि आप लोग 7-8 लोग एक साथ बातचीत करते हुए जाएंगे, इससे अच्छा और क्या होगा? यू विल फील लाइक यू आर इन होम ओनली। तो सब कुछ ओवरऑल ऑल फीचर्स आर मार्वेलस, मैं ये नहीं कह सकता हूँ कुछ कमी है कुछ ज्यादा है, तो सब कुछ आप में अच्छा है। आपके कंफर्ट या आपके पर्सपेक्टिव से क्या सबसे अच्छा फीचर आपको लगा? मुझे तो कुछ खराब ही नहीं लग रहा बहुत ही अच्छा, परफेक्ट जैसा हमने सोचा था बिल्कुल वैसा ही, उससे भी अच्छा। अच्छा, एक लास्ट क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, मोटो होम एडवेंचर्स, आपने बोला कि आप 2 years पहले भी आपने कॉन्टैक्ट किया था, सो व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड ऑप्टिंग फॉर मोटो होम एडवेंचर्स फॉर कस्टमाइजेशन? कि योर फादर कन्विंस अस वेरी मच, मिस्टर संजय सेन। हुआ क्या कि मैं बहुत जगह कहे पहले बात करता था, तो मैं डॉक्टर हूँ लेकिन मेरा डायग्नोस्टिक सेंटर है, आई हैव होटल ऑल्सो, मैं MLA भी, इंटरप्रेन्योर भी हूँ, तो मैं जो भी काम करता हूँ ना विद परफेक्शन, मैं हमारे कोई भी बिल्डिंग्स, हमारे डायग्नोस्टिक सेंटर में आर्किटेक्ट का कभी मैं वो नहीं लिया, खुद ही इंटीरियर किया सारा, तो मैं बहुत क्लीन ऑब्जर्वर भी हूँ, थोड़ा थोड़ा मिस्टेक्स भी मैं देखता हूँ, तो मैं जो जो इनको जैसा जैसा इनको मैं बताया और तुरंत उसका ड्राफ्ट बना करके आधे घंटे में स्केच बना के जैसा जैसा मुझे भेज दिया करते थे, तो मुझे लगा कि भाई ये आदमी बहुत सिंसियर है, और उसी समय मैं ऑर्डर देता। इन द मीन टाइम मेरी माँ का तबीयत खराब हो गया, तो प्रोग्राम ड्रॉप हो गया। आफ्टर दैट इलेक्शन केम, तो प्रायोरिटी वॉज डेफिनेटली इलेक्शन, और फिर मैं इलेक्शन में लग गया, बीच में कोरोना भी हो गया तो डिले हो गया, लेकिन उसके बाद भी मैं बोला कि नहीं मैं बनवाऊंगा, तो इसी आदमी से बनवाऊंगा, और चूंकि पिताजी भी इनसे मिले थे, ही वाज आल्सो टू मच कन्विंस विद हिम कि नहीं ठीक है वो, तो डिले थोड़ा हुआ, तो अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, और कुछ होगा भी तो ऐसा प्रॉब्लम तो मुझे विश्वास है कि वो अच्छे से उसको रेक्टिफाई करेंगे। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉर आवर ऑडियंस, जो इंटरेस्टेड है ऐसी गाड़ी बनवाने में, आप उन्हें क्या सजेस्ट करेंगे कि जब भी वो आए बनवाने के लिए ऐसी गाड़ी या जो उनका विजन हो, तो उसमें उनको अपने तरफ से क्या चीजें पता होनी चाहिए? देखिए, पहले तो उनको रिक्वायरमेंट क्या है उसे जान लेना चाहिए, आपका रिक्वायरमेंट किस टाइप का है, कि आपको सिर्फ, बहुत लोगों को मैं देखता हूँ कैरावैन बनाते हैं 2 आदमी का बैठने का, 4 आदमी का सोने का, तो वो लोग लाइफ में सोना ही चाहते हैं, सोते सोते हर जगह पहुंच जाए, तो वैसा रिक्वायरमेंट हम लोगों का नहीं था, और सोने के लिए तो जनरली घर में है ही, इमरजेंसी में थोड़ा रिलैक्स हो तो उस टाइप का होना चाहिए, सो लिए आप रास्ते में, तो उस हिसाब से रिक्वायरमेंट वही बताएं। जैसे कि इसमें सारा फैसिलिटीज इन्होंने दिया है, जो सबसे अच्छा मुझे लगा कि आप कहीं भी वायर लगा कर, अगर आपको 24 आवर्स अगर रहना भी है तो इंजन ख़राब है, कहीं गाँव में चले गए, ऐसे जगह पर चले गए जहाँ पर कनेक्शन का प्रॉब्लम है, वॉशरूम नहीं है अच्छा, और तो रात में आप बाहर से 220 वोल्ट का वायर केबल लगा करके आप यूज कर रहे हैं, एसी सारा सिस्टम यूज हो रहा है, इससे अच्छा और क्या होगा? तो ये सब फैसिलिटीज के उनको बताएंगे, और ये जो वीडियो दिखाएंगे आप हमारा, क्योंकि उनको मैं एक एक चीज ऑब्जर्व करके एक एक चीज मैं अपने हिसाब से बनवाया हूँ, इसको टोटली कस्टमाइज, तो मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा उस पर जो भी ऑडियंस लें अपने रिक्वायरमेंट अगर संजय सैनी जी को मोटर होम एडवेंचर को बता देंगे, तो मैं 110% श्योर हूँ कि वैसा का वैसा काम वो करके एकदम उनको देंगे, परफेक्शन के साथ वो काम करके देंगे।
और वैसे आप लोगों को रेकमेंड करेंगे जैसे अभी जिस टाइम में हम हैं, जैसे पैंडेमिक अभी चल रहा है, तो वुड यू से कि ये गाड़ियाँ बेटर ऑप्शन है इन कंपैरिजन टू अनहाइजीनिक मीन, जैसे आपने कहा ट्रैवल करते हैं तो अनहाइजीनिक थोड़ा एम्बियंस होता है, तो ये आप एक लेमैन को रेकमेंड करेंगे कि वो एक्सपीरियंस करे कैंपर वैन या लाउंजर, और लाइक व्हाट इज योर विजन? डेफिनेटली देखिए, बीइंग अ डॉक्टर आई विल सजेस्ट कि आप कोई भी बस से ट्रैवल, अभी कुछ दिनों तक तो वैसे भी अब ये सिस्टम ऐसा हो गया है कि कोरोना की आपको अभी समय लगेगा 3-4 साल कम्प्लीटली रेडिकेट होने में इसको, तो ऐसा होना ही चाहिए कि आप ट्रेन से कोशिश करेंगे ट्रेवल, बहुत लोग नहीं करते हैं, बस से नहीं करते हैं, भीड़ भाड़ रहता है। कोरोना ऐसा हो गया है कि उसके सिम्टम का पता ही नहीं रहता, बिना सिम्टमलेस है लेकिन कोरोना पॉजिटिव है, तो आप सामने वाले को जानेंगे भी नहीं कि कोरोना है कि नहीं है उनको, तो आप अपना ही अगर आप कैपेबल हैं तो आपका ऐसा व्यवस्था रखना चाहिए लोगों को कि भाई अपने फैमिली के साथ कहीं जा रहे हैं सेफ्टी के साथ, सेफ्टी के, तो ऐसा होना चाहिए। मैं यही सजेस्ट करता हूँ, if you are capable then you should go ahead with this. That is it for this episode of The Honest Review. Subscribe to our channel for we will be posting many more fun conversion and travel videos in the home away home on wheels. Thank you so much for coming by. Ready for the sign off? Yo. Motorhome Adventures signing off. Thank you.